हेलो गाइस, मैं हूँ आपकी जयपुर कुकड़ गर्ल और आज हम बनाने वाले हैं दही भल्ला। यस, द यमीएस्ट दही भल्ला। तो मैं आपको बताऊंगी इसके इंग्रेडिएंट्स एंड क्या है इसकी रेसिपी। हम बना रहे हैं एक फिल्ड दही भल्ले। तो हम उसके लिए उड़द की दाल लेंगे, उसको अच्छे से पीस लेंगे। फिर इसके अंदर जो फिलिंग है उसके लिए आपको चाहिए होगा हरा धनिया, हरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा सॉल्ट, पेपर और जो आप फिल करना चाहें। यू कैन ऐड फ्यू ड्राई फ्रूट्स। हमने यहाँ पे ऐड किए हैं किशमिश। तो आप मलमल के कपड़े को थोड़ा सा गीला करो, हाथ भी गीला करो और ये थोड़ा सा पेस्ट रखो, उसमें फिलिंग रखो और जैसे इस वीडियो में हो रहा है बिल्कुल इसी तरीके से एक बहुत अमेजिंग सा फॉर्म और शेप दे दो, विच एवर यू वॉन्ट। फिर इसको एकदम गरम गरम तेल में डाल दो एंड फ्राई इट, फ्राई फ्राई फ्राई। जब ये बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप एक कोल्ड वाटर लो या नॉर्मल वाटर लो, उसमें इनको डाल दो सो दैट ये सॉफ्ट हो जाए। राइट, द नेक्स्ट स्टेप है कि हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। आप बहुत सुंदर सी प्लेट लीजिए विच एवर यू वांट। फिर हम दही भल्लों को बहुत अच्छे से उस पर सजा देंगे। फिर हम ऐड करेंगे उसमें दही। मैंने दही में थोड़ा सा शुगर डाला था बिकॉज आई लव शुगर एंड आई लव स्वीट। फिर हम ऐड करेंगे मीठी चटनी, जितनी आपको डालनी हो दैट्स अप टू योर टेस्ट। मैंने बहुत सारी डाली है बिकॉज आई लव स्वीट एज आई टोल्ड यू अर्लियर। फिर हम ऐड करेंगे हरी चटनी। ये सब कुछ आप ऐड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, क्योंकि कुछ लोगों को ज़्यादा पसंद होता है, कुछ को कम। अब हम ऐड करेंगे काला नमक, थोड़ा सा ज़ीरा, दिस इज़ ज़ीरा पाउडर। दैन उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली, क्योंकि उसमें थोड़ा सा एक तीखापन होना चाहिए, तभी तो हमारे दही भल्ले बनेंगे एकदम चटपटे। राइट, अब हम इस पर स्प्रिंकल करेंगे हरा धनिया। थोड़ा सा हरा धनिया काट लो और उसको बहुत अच्छे से स्प्रिंकल कर लो, धोना फिर स्प्रिंकल करना। ओके, अब हमारे दही बड़े एकदम रेडी हैं खाने के लिए। मैं तो ये बोलती हूँ जैसे ही बने सर्व करो और खाओ मज़े से, वेट मत करो किसी का। आई होप यू लाइक दिस रेसिपी। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी और आप कितने दही भल्ले खा सकते हो। मैंने बहुत सारे बनाए थे, आई थिंक मैंने सारे खा लिए। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए एंड प्लीज़ फॉलो माई पेज एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।